गाइस, उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। तो आज हम लोग एक्सपो में मौजूद हैं, इधर फायरवर्क भी था। तो पहले हम आप लोगों को फायरवर्क दिखाएंगे, उसके बाद नेक्स्ट ब्लॉग में आप लोगों को जो है वो दिखेगा पेट शो की, जो आज हम लोगों ने कवरेज करी है डे 2 की करेंगे। और बाकी अभी हम लोग आपको फायरवर्क दिखा दें, तो आप लोग फायरवर्क इन्जॉय करें। आगे आ जाओ। आगे आ जाओ।
फायरवर्क अच्छा लगा होगा, फायरवर्क अच्छा लगा हो तो ज़रूर वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। और अब हम आप लोगों को पेट शो जिधर है उस तरफ लेके चलते हैं, वो आपको दिखाते हैं। तो जो है इस वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, उसके बाद आप लोग नेक्स्ट व्लॉग में आप लोगों को वो दिखेंगे।